दोस्तों, इसे आस्था कहें या चमत्कार, लेकिन उज्जैन में एक ऐसा मंदिर है जहां देवी के दर्शन तथा उनके मुंह में रखे प्रसाद को खाने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं प्राचीन देवी मंदिर में शुमार खोखा माता की। मान्यता है सालों से माता की कृपा से सैकड़ों लोग खांसी की बीमारी को ठीक करते आ रहे हैं। खोखा माता का यह मंदिर सिंहपुरी में स्थित है। जिस गली में यह मंदिर है इसे खोखा माता की गली भी कहा जाता है। 84 महादेवों में से 15वें स्थान पर आने वाले इंद्रधुम्नेश्वर महादेव मंदिर में खोखा माता विराजित है। मंदिर में खोखा माता की 4 फीट ऊंची मूर्ति विराजमान है। मूर्ति के मुख में प्रसाद हमेशा ही रखा रहता है। भक्त इस प्रसाद को ग्रहण करते हैं और रोग ठीक हो जाता है। से जिसको भी खांसी होती है, वो भले लेडीज़ हो, जेंट्स हो, बच्चा हो, मुख का प्रसाद निकाल कर खिला देने से खांसी ठीक हो जाती है। और उसके बाद जो भी मन्नत करते हैं हार फूल प्रसाद चोला जो भी चढ़ाना है वो चढ़ा देते हैं। जी धन्यवाद।